أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا واجب الاحترام سامعین کرام سورہ احزاب کی دو آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں. جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے اعلان کیا کہ وقت کا جو ہے نا موضوع اور ایشو وہ شان رسالت ہی ہے علیہ الصلوۃ والسلام. تو اس سلسلہ میں میں کچھ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں اپنے ایمان کی تازگی کے لیے بھی اور آپ کی ایمانی افزائش کے لیے. آپ تصور کریں کہ اگر یہ کائنات ہوتی اور اس میں نہ سورج ہوتا نہ چاند ہوتا نہ ستارے ہوتے نہ روشنی کا کوئی اور انتظام ہوتا تو یہ دنیا کتنی قبیح اور بدصورت ہوتی, جینا حرام ہوتا, کوئی روشنی نہ ہوتی, ظلمات بعض واقعہ کا اندھیرے پر اندھیرا ہوتا, کوئی کام نہ چل سکتا. تو جس طرح حسی عالم میں اور اس مادی دنیا میں روشنی جو ہے انتہائی ضروری ہے, یقین جانے جو مانوی دنیا ہے نا روحانیت کی اور اخلاقیات کی اس میں نبوت اور رسالت کی روشنی اس سے بھی زیادہ ضروری ہے. اگر انبیاء علیہ السلام مبعوث نہ ہوتے تو یہ سورج چاند نہ ہونے سے جو اندھیرا ہوتا ہے اس سے زیادہ گپ اندھیرا ہوتا ہے. یہ دنیا میں اگر کہیں روشنی آپ کو نظر آ رہی نا لوگ نا شکر اور احسان فراموش ہوتے لگ گئے, ورنہ مشرق مغرب میں جہاں بھی کوئی اخلاقی حس باقی ہے ابھی کوئی شرافت کا نام ہے یہ بالکل بہار. اب جو دنیا میں آئی ہوئی ہے یہ سب پودنی کی لگائی ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر جو اللہ کے رسول اور نبی مختلف علاقوں میں آئے ان کا یہ بقیہ ہے, کچھ بچی ہوئی چیزیں امتوں میں جس کی وجہ سے کوئی شرافت حیا اور دین کا نام باقی ہے, ورنہ جو میں نے مثال دی اس سے زیادہ اندھیرا ہوتا. اور اللہ نے سورہ نور میں یہی مثال دی ہے کہ گہرا سمندر ہو, بادل چھائے ہوئے ہیں, لہر پر لہر چل رہی ہو تو کیسا ہوگا اندھیرا, پھر ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں جائے گا. بالکل یہی حال ہوتا اگر رسول اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں نہ آتے. اور دوسری مثال جو قرآن مجید نے دی ہے وہ یہ ہے کہ سورہ احزاب یہی جو ہے اس میں فرمایا گیا کہ رسول کریم علیہ السلام کی ازواج مطہرات رضی اللہ عنہ ازواج امہات ہوں, کہ رسول ازواج حضور کی بیویاں مومنوں کی مائیں ہوں. تو اس سے پتا چلا کہ رسول کریم علیہ السلام ہمارے والد ہیں, اور اسی لیے صحابہ کرام کے جو کئی مصحف تھے ان میں بینستور لکھا ہوتا تھا وہو عبداللہ, کہ رسول کریم علیہ السلام والد ہیں. اور سید ابو الحسن ندوی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک لیکچر تھا, بڑی پیاری بات کہی کہ باپ سے ہمیں صرف یہ مادی زندگی جو نا فزیکل لائف ملتی ہے, کہ باپ کے ذریعے سے ہم دنیا میں آئے, بڑا احسان ہے اس کا. قرآن کہتا ہے کہ اللہ کے بعد سب سے زیادہ مستحق جو ہے نا شکریہ کہ وہ والدین, مگر اللہ نے جب یہ کہا کہ وہ تو صرف جسمانی ان سے زندگی ملی, یہ روحانی زندگی جو اگر نہ ہوتی تم جانوروں سے بدتر ہوتے. اللہ کا کلا نام ہے بڑا مزہ, جانوروں سے بدتر. اور آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ جہاں جہاں نور مردوں سے پیچھے ہٹتے جا رہے ہیں وہ ترقی, یہ کیا حال ہو رہا کہ مرد مرد سے شادی کر رہا ہے, کتے پالتی ہیں عورتیں مرد نہیں کتوں سے معاشرت کرتی ہیں, کیا حال ہوگا. اس لیے نبوت جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ ظاہری والدین ہے جسمانی زندگی ملی, جو روحانی زندگی صرف انبیاء علیہ السلام سے ملتی وہ ہے حقیقی باپ تمہارے. اور اسی لیے قرآن مجید نے ایسے لوگوں کو جو نبیوں کو نہیں مانتے علیہ السلام ان کو مردہ کا عوامن کان میتن, وہ مرے ہوئے, ان کو سوٹے بوٹ نہ سمجھو, وہ چلتی پھرتی لاشیں انسان نہیں ہے, وہ بدترین جانور ہے. زندہ صرف وہ ہے جنہیں نبی پر ایمان نصیب ہو جاتا ہے. اس لیے نبوت جو آدم علیہ السلام سے لے کر زمین میں اللہ نے یہ سلسلہ شروع کیا یہ سب سے بڑا اعلان, ورنہ اس کے بغیر گھپ اندھیرا ہوتا اور زندگی حقیقی زندگی نہ ہوتی, جانوروں سے بدتر زندگی ہوتی. اب ان نبیوں اور رسولوں میں سے بھی جو سب سے عظیم رسول ہیں سارے ہمارے لیے واجب الاحترام ہیں, لا نفرق بین احد من رسل, یہ کلمہ جامعہ صرف رسول اللہ نے سکھایا جس دین کو کہتے ہیں یہ دہشت گردی کا دین ہے, ورنہ لوگ اسی تصور میں مبتلا تھے کہ اسرائیلیوں میں نبی آئے گا تو مانیں گے ورنہ نہیں. حضور نے کہا نہیں, مشرق مغرب میں کہیں بھی کوئی نبی آیا وہ میرا بھائی ہے, اللہ نے بھیجا اس کا احترام لازم ہے. اور اللہ کے رسول علیہ السلام نے کبھی بخل نہیں کیا اپنے بھائیوں کی فضیلت بیان کرنے میں. اگر مسلمانوں سے کبھی ایسی حرکت ہو گئی کہ مقابلہ کر دیا کہ موسیٰ علیہ السلام کیا حضور کی شان, اسی وقت ڈانٹا کہ کون ہو تم نبیوں میں جو مفاضلہ کرنے والے,
मूसा अलैहि सलाम को काम है, वो अल्लाह के करीम। हजूर ने कभी ये नहीं किया कि मेरी दुकान चमके, ये झूठों का काम है। हजूर ने कहा सब अल्लाह की तरफ से थे, बाकी उन्होंने कमी नहीं थी। जैसे एक शख्स पहली जमात में पढ़ाता, उस्ताद में कमी नहीं, मगर बच्चा अब इस काबिल नहीं कि वह अन्य की बातें समझे। यूं ही पढ़ता जाएगा फिर तालीम का सिलसिला आगे बढ़े। उस्ताद में खामी नहीं, नबी सारे जो थे कामिली थी और उनमें खामी कोई नहीं, मगर लोग उस वक्त इसके मुकम्मल नहीं थे। रसूल करीम अलैहि सलाम के जमाना में अल्लाह ने दीन मुकम्मल किया। अब हजूर अलैहि सलाम का हाल यह है, आप यकीन जाने ये दावे की बात नहीं कि हम सिर्फ फखर से कहते हैं, बिल्कुल एक हकीकत है कि अगर हम कहें कि भाई मूसा अलैहि सलाम की तालीम यहूदी हमारे सामने लाए कि वो कैसे जिंदगी गुजार सकते, उनका उसवा नमूना हम उस पर चले, सिवाय चंद मौजदात कर कहानियों के उनके पास कोई नहीं, वो पेश नहीं कर सकते कि पूरी जिंदगी जिसमें हर शोभा हो, कोई नमूना गुम कर दिया उन्होंने। ईसा अलैहि सलाम ने वो जो फौज दस पर चंद मौजे लिखे हुए हैं सच्चे झूठे, कोई पूरी जिंदगी के लिए रहनुमाई नहीं। अब अगर दुनिया में कोई रहनुमा है ना, मीनार नूर तू है जुलमत गए जान, ये फख्र से नहीं हकीकत है कि सिवाय रसूल करीम अलैहि सलाम के किसी की तालीम राबका उसवा देश के बगैर किसी का उसवा महफूज नहीं। उम्मतों की बदकिस्मती है, उन्होंने वो फुट प्रिंट्स गुम कर दिए, निशान नहीं रहे, अब वो अड़े रहे अपने गुरुओं पर, उसका नतीजा सिर्फ यह गुमराही में भटकेंगे। अब अगर कोई हिदायत चाहता है ना सीधा रास्ता, तो सिवाय एक बारगाह के कोई बारगाह नहीं, और वो आस्ताना है मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रह जाइए कि आप हिस्ट्री तहकीक करें, रिसर्च करें, दलील और बुरहान के साथ जिसकी हर शय मौजूद है ना, कि हजूर के जमाना में अगर होते तो जो कुछ हमने देखना था ना वह भी हम किताबों में देख सकते। कोई शख्स इस बारे में महसूस नहीं कर सकता यार मैं हजूर के जमाना में होता यह दरियाफ्त करता, सिर्फ फिल्म नहीं बनी जाहरी, वरना हर शय रिकॉर्ड में मौजूद। इसलिए जिंदा नबी जो है ना, जिसको दूसरे लिहाज से सब जिंदा है, आखिरत में सब है, मगर इस लिहाज से कि तालीम किसकी बाकी है, किसी उम्मत के बाद कहने के कि भाई हम ईसाई होते हैं यहूदी होते हैं, कोई जिंदगी का नमूना पेश करो ना, मैं शादी करना चाहता हूं, बच्चे जानता हूं, कमाता हूं, खर्च करना है, अदालत कर, नमूना कोई भी, सिर्फ बैसे हैं झगड़े हैं कि ईसाई हो जाए यहूदी हो, होकर कहे क्या, नमूना नहीं। रोशनी और नूर अगर मौजूद है ना दुनिया में, सिर्फ हजरत मोहम्मद रसूल अल्लाह। इसलिए ये जुल्मत के प्रस्तार जो है ना, ये साजिशें मामूली ना समझे, ये जो चमगादड़ है ना, इनको पता है कि बाकी अंबिया की तालीम तो पहले ही मिट चुकी, ये रसूल्ला माजला बदनाम हो जाए ना, इनको बदनाम कर लिया जाएगी, कौन सा नबी था, इतनी बीवियां थी, जंगे लगते, हराम दादे, चाहते हैं कि चमगादड़ों की तरह इस रोशनी पर पर्दा डाल, दुनिया महरूम हो जाए, और फिर अंधेरों में ये भटकाते, फिर जानवरों से बदफेलियां करें, घोड़ों से बदमाशियां करें, औरतें उधर ले जाना चाहते हैं, रसूल्ला से दुश्मनी। इसीलिए अल्लाह तआला इस आयत में फरमाता है, पहली आदमी पढ़ूंगा मगर दूसरी पहले सुने, इन लजीना युज़ून अल्लाह व रसूला, जो अल्लाह को दुख देते हैं रसूल को दुख देते। अब दुख तो रसूल्ला को देते थे, अल्लाह को नहीं देते थे वो मुनाफिक बेईमान, रसूल्ला पर एतराज करते थे कि इसकी बीवी आयशा ने यह किया माज़ल्ला, हजूर ये करते, मगर अल्लाह ने अल्लाह का जिक्र किया कि अल्लाह को दुख देते, अल्लाह रसूल को ब्रेक कर दिया, क्यों, रसूल अल्लाह से अलग नहीं है, यकीन जाने ये ठीक है अल्लाह अल्लाह रसूल उसके बंदे, मगर हिदायत के लिए ना अगर कोई शख्स अल्लाह रसूल को जुदा करे कि मैं अल्लाह को मानता रसूलों को नहीं मानता, अल्लाह गवाह सिवाय गुमराही के उसके पले कुछ नहीं पड़ेगा, रसूल के बगैर अल्लाह कहां मिलेगा, अल्लाह हर इसलिए बात करता, उसने वही का सिलसिला कायम किया, क्यों लिए बरगुजीदा आदमी कि मैं इनको मैसेज दूंगा ये आगे कन्वे करेंगे, जो रसूल को नहीं मानता उसने दरअसल उस तार को तोड़ दिया जिससे करंट आना था, अब हिदायत नहीं मिल सकती। इसलिए ये जालिम रसूल्ला को जो दुख देते थे, अल्लाह ने ये नहीं कहा कि सिर्फ रसूल को दुख दे, फरमाया ये अल्लाह को रसूल को दुख दे, ये बताने के लिए कि दीन में अल्लाह रसूल जो है ना ये बिल्कुल ऐसे हैं कि इनको अलग नहीं किया था, अगर हिदायत मतलूब है अल्लाह को मानते हो दीन पर चलना तो रसूल का दामन पकड़ा पड़ेगा, जो रसूल पर एतराज करते हैं इसको बुरा कहते हैं, वो अल्लाह पर एतराज करते हैं कि अल्लाह ने गलत इंतखाब किया, ऐसा आदमी क्यों चुना, बेईमान खुदा के दुश्मन है, और इनकी सजा क्या, ला रहमुल्लाह फिर दुनिया व आखिरत, ये नहीं कहा कि आखिरत में, फरमाया दुनिया में भी अल्लाह ने इन पर लानत की है आखिरत में भी, ये दुनिया में लानत है जो हम कर रहे हैं ना, ये एहतजाज है, सारी दुनिया चीख रही है, इन पर फिटकार भेज रहे हैं हरामियों पर, ये दुनिया में लानत है, और अगर मौका मिले गर्दने उड़ा दें वो लानत है जो दुनिया में, सिर्फ जुबानी एहतजाज नहीं, ये हमारी बदकिस्मती है। वो मैंने पढ़ा एक कलम बहुत अच्छा लिखा कि जब तुर्की लोग निकले, मर्द औरतें लाखों की रात, ये तुर्की जो यूरोपियन यूनियन का मेंबर बनने की कोशिश कर रहा कितनी मुदत से, दीन से भी दूर किया, सेक्युलर स्टेट है,
मगर अब भी दीन ऐसा बाकी है कि जब ये हुआ मामला लाखों मर्द औरतें निकले और हाथों में पकड़े हुए थे लब्बैक या रसूल अल्लाह और इस्तेजाज में रोते जाते, कुछ नहीं उन्होंने किया ना तोड़ फोड़ की, औरतें भी रोती थी मर्द ये रसूल अल्लाह जान है मोमिन बिल्कुल यकीन जाने, जैसे मैंने कहा ना कि बाप से जान मिलती है जिस्मानी, नबी से जान मिलती है रूहानी। नबी जाता रहा तो जान कहां रही मर्ग, इसलिए वो बेचारे रोते थे और उस पर उसने खूब लिखा मुदीर ने कि वो बेचारे रो रहे थे अपनी नाताकी पर और मुसलमानों हाकमों की बेहसी पर कि सिर्फ हम रो रहे हैं, वरना मौका तो ये था कि जब जालिमों ने अल्लाह के रसूल की ये तौहीन की थी उनको जिंदा रहने का कोई हक था। ये अल्लाह ने जो कहा कि अल्लाह ने उन पर दुनिया में भी लानत की और आखिर में लानत का ये मजर है कि अगर हम जुबान से लानत करें वो भी, वरना मौका मिले सर उड़ा दें, जिंदा नहीं छोड़ सकते। और इसमें हम माफी का भी हक नहीं रखते, रसूल्लाह को अपनी जिंदगी में हक था माफी का। जैसे यह जावेद गांधी वगैरह धोखे देते हजूर को यह कहा आपने कोई नहीं, भाई जिसका कोई कसूर करता उसको तो हक आफ करेंगे और उम्मत को कोई हक नहीं, जिसका मारा गया कत्ल हुआ आदमी वरी माफ करने उनको हक, मगर हुकूमत नहीं माफ करती। ऐसे ही ये जुर्म जाना रसूल करीम किसी को माफ करें आपका साहब तो गुस्ताखी हक है आप, मगर उम्मत को ये हक नहीं दिया गया कि अगर ऐसा करे कोई तो उम्मत उसे माफ कर, क्यों माफ कर। और इस पर आप यकीन जाने दुनिया इस्लाम में जो सबसे आला किताब लिखी गई, अब भी कोई मर्द मोमिन उठे और उसका उर्दू तर्जमा करे 700-800 सफ़े की, वो शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैहि की किताब अस्सारिमुल मसरूल अला शातम रसूल, के रसूल को गाली देने वाले के लिए नंगी तलवार खेंची गई म्यान से 600-700 सफा। और हकीकत है कि जो लोग उनके मुखालिफ भी हैं मेरे बरेली दोस्त भाई वो भी मानते हैं कि यार शेखुल इस्लाम की इस किताब से बेहतर इस मौजू पर कोई नहीं लिखा। उन्होंने कहा कि अगर ये हमारी रियाया भी है तो हमने जब इनको जिम्मा दिया था गारंटी दी थी कि रियाया बनो हद पर यो तुल जिदियत नहीं है, हम सागर हूं नीचे बनकर रहना, तो ये क्या नीचे बने फिर अगर हमारी हुकूमत में हमें हमारे रसूल को गालियां देते रहे तो सागर उन बने, उन्होंने तो हमें जलील कर हमसे भी बड़े बन गए कि तुम्हारे नबी को नहीं वादे में है कि रया बनना मुसलमान हुकूमत स्टेट की हजूर की तोहिन नहीं कर सके, अगर तुम हजूर की तोहिन करते हो फिर तो तुम सागरून नहीं रहे छोटे कादरून बन गए, मुसलमानों को जलील कर दिया। और इसीलिए रसूल करीम अलैहिस्सलाम के जमाना में जब एक नाबीना सहाबी थी उनकी बीवी थी बहुत मोहब्बती यहूदिया थी प्यार बड़ा था खूबसूरत बड़ी थी, दो बच्चे भी अल्लाह ने उसे दिए बिल्कुल मोतियों जैसे, मगर कम वक्त हजूर को गालियां देती, इन्होंने कई मरतबा समझाया बाद नहीं आई, एक दिन उन्हें फिर गला दबाया और उसी वक्त छोड़ा जब वो मर गई। सुबह रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने नमाज के बाद ऐलान किया कि मदीना में ये कत्ल हो गया है, किस आदमी ने किया बता दो, उसने कोई नहीं हिचकिचाट का साफ उठ खड़ा कि अल्लाह के रसूल मेरी बीवी थी मुझे बड़ा प्यार था बच्चे भी तो अल्लाह ने, मगर हरामदादी ये काम करती थी बड़ा रोका मैंने खत्म किया आपने फिर दम हदर, उसके खून का कोई मोल नहीं कोई कीमत नहीं जाया है इसका खून, ये हरामदादी इसी लायक। अब ये हमारी बेबसी है जिस पर उन्होंने ठीक लिखा कि वो बेचारे रोते जाते थे मर्द औरतें कि हम बेबस हैं हमारे पास कोई ताकत नहीं हुकूमतें बेगैरत हैं, वरना ये क्यों जरूरत करते थे अल्लाह के रसूल की जो रोशनी का मीनार जिसकी वजह से सिर्फ नूर बाकी है, वरना आप तसव्वुर करें कि जैसे सूरज चांद और ये लाइटें ना होती कितना गोपन दे रहा होता, अगर नबी और रसूल दुनिया से उनकी तालीम खत्म कर दे उससे ज्यादा बदतर अंधेरा यहां रूहानियत और शराफत रहेगी नहीं, और उनमें से भी बिलखसूस मोहम्मद रसूल था क्योंकि दूसरे अंबिया की तालीम बदकिस्मती से जाये हो चुकी उनका कसूर नहीं था उम्मतों ने हिफाजत नहीं की, ये आखिरी नबी थे अल्लाह ने कहा अगर ये भी निशान मिट गया क्यामत तक लोग कहां से हिदायत रहे, बचाया इसको, इसलिए जो चमगादड़ ये चाहते हैं कि पर मारकर इस नूर को बुझा दें हरामी। मैं अपने जहन में समझता हूं कि गर्दिश कर रहा हूं मौलाना मिर्ज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाह का शेर बड़ी प्यारी बात है, हजूर के बारे में फरमाते हैं जहां नजर पड़ी नहीं वहां है रात आज तक, जहां हजूर का दीन नहीं पहुंचा वहां ही अंधेरा, जहां नजर पड़ी नहीं वहां है रात आज तक, वहीं वहीं सहर हुई जहां जहां गुजर गया, किसी जगह पे आपको रोशनी नजर आती ना, ये इकरार करें ना करें इनके मर खुद मानते हैं कि हरामी हमारे लोग जब मानते नहीं, यूरोप में रोशनी कहां थी, ये जो कुरूने मुसलमान में फंसे हुए थे अंधेरे के दौर में स्पेन में आए मुसलमान यूनिवर्सिटियों में दाखिला लिया हजूर के खादमों से कुछ रोशनी मिली जाकर यूरोप को मुनवर कर दिया, अब इशान फरामोश उल्टा हजूर को मुजरम ठहर माजल्ला माजल्ला दुनिया में एक नूर है उसको भी बुझा देना चाहिए, मगर आप यकीन करें ये हजार जतन करें और ऐसी साजिशें करें कुछ नहीं बनेगा। युरीदून अलयुत्फिउ नूर अल्लाह बिअफवाहिम
वल्लाह मुतिम नूर वल्लाह करल का बजाय नजर आता कि ये तरक्की कर गए हम तो नहीं ऐसा नहीं रहेगा। अल्लाह फरमाता ये चाहते हैं कि फूंके मारकर अल्लाह का नूर बुझा दे, फूंकों से सूरज बुझता नहीं, बुझेगा अल्लाह अपने नूर को मुकम्मल करेगा। और जैसे अल्लाह के रसूल अल्लाह सलाम ने फरमाया वक्त आएगा कि खैमों का बना हुआ बालों का कोई खैमा मती गारे का कोई मकान नहीं रहेगा जिसमें इस्लाम दाखिल नहीं हो जाए। बेज अजीज चाहे इस्लाम लाकर इज्जत से कबूल करे और बिजले दलील या रया बन कर रहे वक्त आएगा और वही दौर है खिलाफत राशिदा का जिसके हम मुंतजर है। अरे मामूल के मैदी के वो भी लोगों ने मजाक बना लिया जिसका जी चाहता मैदी बन रहे हो, ऐसी कोई बात नहीं। वो कारनामा है जो करेगा। सैयद मौदूदी रहमतुल्लाह का ये जुमला नहीं भूला थी तजीद में कहते हैं कि जो मैदी होने का दावा करता और जो उस पर ईमान लाते सारे अपने जहन की तंगी का सबूत है बेवकूफ। मैदवी दावा करने की चीज नहीं, करके दिखा जा रही थी। जो मां का लाल आएगा ना जमीन जुल्म से बड़ी होगी अदल इंसाफ से भर देगा, पर खुद ही पता चल जाएगा कि वो बबल के दौर आ गया। करते कराते कुछ नहीं, शराबें पीते उठते गोलियां चलाई मैदी बन गए। तो मशरक से मगरब तक जमल किस तम वादला जमीन सारी मैदर वर्ल्ड से हर जगह इस्लाम का नूर चमके वो दौर हो आएगा, दुनिया उसको रोक नहीं सकती। मीनार नूर तू है जुलमत गहे जान, तेरी तरफ है आंखें इस बहरे बेकराम। दुनिया सारी हजूर की तरफ मजबूर होकर आएगी। अहदे जदीद घर से जुलमत में मुबतला है बे इख्तियार तेरी जानब को बढ़ रहा है। जैसे जैसे इलम आगे बढ़ेगा आना पड़ेगा यार सिवाय रसूलल्लाह के, दुनिया मजबूर है। कहां से लाए ईसा अलैहिस्सलाम की तालीम, मूसा अलैहिस्सलाम गुम हो गई, कृष्ण और आराम के चंद किस्सों के साथ हिंदुओं के पास क्या। अगर ये मुतालबा किया भाई हमने जिंदगी गुजारनी, हमें कोई नमूना चाहिए सारी जिंदगी के लिए कि मस्जिद में क्या करें, बीवी बच्चों में क्या करें, अदालत में बैठ कर कहां ये नमूना। इतराफ करना पड़ेगा कि अगर मिलेगा तो सिर्फ एक से मिलेगा और वो जात अकदस है सैयदना मोहम्मद रसूल अल्लाह। इसलिए इस रोशनी का जो दुश्मन है ना वो कायनात के साथ ऐसा जुल्म करना चाहते। अल्लाह फरमाता ये अल्लाह को दुख देते हैं, अल्लाह ने जो निजाम बनाया दुनिया के लिए मिटाना चाहते कि ये रोशनी मिला दी जाए। ये रसूल को दुख देने वाले अल्लाह को दुख देते हैं और इनको एक पर अल्लाह ने दुनिया में भी लानत की है और आखिरत में भी लानत और इनके लिए अजाब मुहीन तैयार किया, इनको रुसवा करने जूतियां पड़ेंगी दोजख में, अजाब अलीम भी नहीं। आप देख लें ना कि दर्दनाक अजाब भी हो मगर दलील करने वाला छितर ना पड़े तो कोई बात नहीं, बड़े बड़े डाकू खा जाए मगर लिटा कर नंगा कर मुहीन जलील करने वाला, इससे तो अजाब बहुत कई गुना बढ़ जाता। फरमाया इनके लिए जो अजाब तैयार मैंने किया ना हरामियों के लिए वो अजाब मुहीन। और ये जिस जमाना में ये सूरा नाजिल हुई अजाब उस जमाना में मुनाफिकीन यही कर रहे हैं कि हजूर पर गर्दो गुबार ना फेंक आपको बदनाम करें। वो देखते थे कि जंगों में हजूर जीत रहे हैं, फसा हो रही है, अब एक ही तरीका कि रसूल्लाह की अखलाकी पोजीशन जो है इसको ना खराब कर दिया कि आपकी बीवी ये करती है। माजल्ला हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा पर बोतान लगा दिए, हजरत ज़ैनब से आपने निकाह किया वो क़यामत बर्पा कर दी कि अपनी बहू इन्होंने निकाल। ये जमाना था जैसे ये बक रहे थे ये कुत्ते इसी तरह से उस जमाना में अल्लाह ने उतारा ये कहा इन अल्लाह मलाइकतो युसल्लूना अला नबी। अब इसका माना हम कर दें अल्लाह और उसके फरिश्ते हजूर पर दुरूद भेजते हैं, दुरूद का भी किसी को नहीं पता चलता कि दुरूद क्या फारसी का लफ्ज़ है, कुछ नहीं गोल मोड़गल मुबा एम्बिगुअस मामला हो गया। बात ये नहीं है दुरूद शरीफ भी अपनी जा जो हम पढ़ते ठीक है मगर इस आयत को समझने की कोशिश करें कि उस माहौल में अल्लाह ने कहा कि जितनी ये हजूर की तौहीन करते हैं आपको बदनाम करने की कोशिश करते हैं तुम रसूल पर सलात भेजो। अब अरबी जुबान से जो आदमी बाको जानता कि जैसे आप सब हजरात पढ़े हम कहते हैं पुट इन पुट आउट पुट ऑफ, पुट एक ही है वर्ब उसके आगे जो प्रपोजिशन लगती जाती है माना बदलता जाता। सल्ले के बाद जब आला आता है ना अरबी जबान उसका माना होता दाद देना। आप लोग पढ़े लिखे अपलाड शाबाश देना जिंदाबाद, जब कहीं कोई कारनामा सरंजाम बल्ले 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 शाबाश इस तारीफ करने को आसन सवाल है आला तरीन तारीफ के जो आपने किया ऐसा कोई नहीं कर सकता किसी को भी आपको काम अच्छा करता कहते ये तारीफ जो है ना अल्लाह करे अल्लाह ये भाई देखो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तूने किया ये किसी से नहीं आपके कारनामे की दाद अल्लाह दे लफ्जी माना ये अबू आलिया रहमतुल्लाह अलैह से इमाम बुखारी नकल करते हैं जब कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ने उस पर सलात किया माना क्या अल्लाह को हमारी तरह तस्बीह पढ़ता अहसन सनाल है मलाइका में भी जमीन और आसमान में अल्लाह मदो सना के ऐलान कि जो रसूल्ला कर रहे हैं किसी से नहीं हो सकता और यकीन जाने क्यामत तक ना किसी से हुआ ना होगा। अल्लामा इकबाल ने यूं ही नहीं कहा अज कलीदे दीन दरे दुनिया कुशाद
हम चू बतने में गी की औलाद, किसी ने कायनात में वो नहीं फर्जंद जना जो रसूल्ला पैदा हो। आपकी मिसाल ही क्योंकि कारनामा आपने जो किया, लोग ये थे दो तरह के, कुछ दुनियादार थे जो कहते थे यार दुनिया के साथ अखलाकियात का क्या तल्लुक है, दौलत कमाओ जैसे दुनियादार वैसे ही छोड़ देते थे अखलाकियात, दीनदार जो थे वो चले जाते गारों में जंगलों में चले जाते। ये दीन दुनिया दोनों का मिक्सचर जो है ना कि दुनिया में मुनहमक और सबसे बड़े दीनदार, ये नहीं काम हो सका किसी से। ये अगर कारनामा किसी ने सर अंजाम दिया तो वो आका मौला हजरत मोहम्मद रसूल सबसे बड़े हुक्मरान, मशरक से मगरब तक हुकूमत कर रहे हैं, फौजें हैं, खजाने हैं, बीवी बच्चे हैं, बाजारों में तजारत हो रही है, मगर वहां दीन को संभाले बैठे। गारों में दीन को संभालना कोई मुश्किल नहीं, जब किसी काम में आपने पत्ते नहीं आजमाश किया हो, यहां है कि सारे धंधों में आप फंसे हुए मगर कहीं दाग नहीं लगने देते। काजी बैठे हुए ना प्रेशर कबूल करते हैं, ना रिश्वत मानते हैं, ना कोई सिफारिश चलती है, अदल करते हैं। और ये गए गुजरे जमाने में भी, जो पहला जमाना उसकी मिसाल तो क्या दें, वो तो आला तरीन दौर है। ये बाद बाद की बात है कि सुल्तान मुराद तुर्की का एक बड़ा बाजबरूद सुल्तान, उसने मस्जिद बनवाई। जब मेमार ने मस्जिद बनाई तो बाद में ये देखने के लिए गया, मस्जिद नहीं पसंद आई किसी वजह से, इसने कहा निकालो हाथ, मेमार ने हाथ निकाला, हाथ कर लिया। अब मेमार बेहद बाद की बात, मगर रसूलल्लाह के दीन की सतवत है रौब के वो काजी के पास चला गया। काजी वो पहले नहीं रहे थे, काजी शुरा जैसे यही तनख्वाह खार डाल थी, मगर फिर भी ईमान था। काजी से उसने जाकर कहा मेरे साथ सुल्तान ने यह जुलम किया। उसने उसी वक्त परवाना जारी किया कि सुल्तान मुराद हाजिर हो अदालत, बिल्कुल डिक्टेटरशिप का जमाना, आमरियत का दौर। मगर जब ये गया परवाना तो इकबाल कहते हैं सत रंगे शाह अजहब ते कुरान पढ़ी, कुरान के रौब से बादशाह का रंग उड़ गया कि अब तो शामत आ जाएगी, काजी नहीं छोड़ेगा, कुरान कहता कि साथ रो, अब तो बदले का बदलाओ। जब पेश हुआ तो उसने पूछा कि तुमने ये किया, कहने लगा हाँ, तो उसने कहा निकालो हाथ, खून है शाह रंगी तरह मेमार ने, इसके खून से आपका खून ज्यादा गाढ़ा नहीं है, ये मजदूर के साथ आप नहीं, निकालो। अब बेख्तियार हाथ निकाल दिया, मगर वो मेमार ने तर्स खाया, उसने कहा कोई बात नहीं, आपने हक काजी साहब अदा कर दिया, मैं सुल्तान को माफ कर सकता। उस वक्त कहते हैं देख सत्व से आईने पैगंबर निगर, रसूलल्लाह के दीन का रौब देख, याफ्त मोरे बर सुलेमान, एक तरफ चींटी थी दूसरी तरफ सुलेमान था वक्त का, मगर चींटी गालिब आ गई। ये दीन है जो अल्लाह के रसूल अल्लाह सलाम ने गारों में बैठकर नहीं, अस्पतालों में आप बैठे हैं मरीजों के साथ सही तरह डील करें, अदालत में बैठे हैं सही फैसले करें, स्कूल में पढ़ा रहे हैं बच्चों की तरबियत दीन के मुताबिक करें, यानी दुनिया में रहकर आज करीदे दीन दरे दुनिया के साथ दीन की चाबी से दुनिया के मसाइल हल किए। और आप हैरान होंगे कि जिस फेल को आज तक लोग कहते हैं कि ये शर्म की बात है, निकाह और बीवी के साथ मुबाशर, अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने जब एक मौका पर फरमाया कि ये भी सदका ये भी सदका, उसमें जब ये आपने फरमाया कि बीवी के पास जाना ये भी सदका है, वालेकुम सलाम रहमत, तो हजरत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हु के दरवेश मनुष्य आदमी थे, उन्होंने ये सुनकर कहा कि अल्लाह के रसूल आपने फरमाया बीवी से मुबाशरत जो है ये सदका है, ये तो दुनिया का धंधा। आपने मैं उस जमाना गया जब दीन दुनिया अलग थी, जो शख्स ये ख्वाहिश पूरी करता है अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, हराम को छोड़ता है जना को और अल्लाह का हुक्म मानता कि हलाल बीवी के, उसने बात नहीं शरंगा, वो जना करता तो मुजरम होता ही नहीं, अगर उसको छोड़ा तो अल्लाह का हुक्म समझ को छोड़ा, समझ में आ गई बात। तो ये काम जो अल्लाह के रसूल ने किया ना, आप सारी तारीख निकालने किसी से नहीं हुआ कि दीन और दुनिया का इतना ये मिक्सर ऑफ अपोजिशन कि अनमिल चीजें दोनों इकट्ठी कर, सबसे बड़ा दीनदार और सबसे बड़ा दुनियादार, यानी हुक्मरान भी इतना बड़ा कि सिंध से लेकर वो स्पेन तक हुकूमत कर रहा, और दरवेश और आबिद रज़ा उनकी हुकूमत से फाही रमदे गरीब सल्तनत अहले दिल फक्र है शाही ने, उनकी हुकूमत का हम पढ़ते हैं तो पता चलता कि वो हुकूमत क्या थी, तख्त पर बैठकर फकीरी थी, लोग जुमे के खुतबा में मुंतजर है कि अमीरुल मोमिनीन उमर रजी अल्लाह तआला ने देर से आए, तो लोगों ने शिकायत की कि आपने परेशान किया, फरमाया हुआ अल्लाह हुआ इसके सवाब मेरा कोई और लिबास होता ना, मैं ये धोने के लिए दे आता दूसरा पैरा, यही खुश्क होते में देर लग गई, उस पर भी आठ पैगाम थी। यानी ये फकीरी तख्त पर बैठकर
ये सिर्फ अल्लाह के रसूल मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके नहीं हो सका। अब ये जालिम हरामी सारे चाहते हैं कि बाकी राशियां तो पहले बुझ गई हैं लोगों की अपनी, किसी नबी की तालीम महफूज नहीं रही। ये है, अगर इसको भी गुम कर दिया जाए ना फिर हम अंधेरों में भटकाते फिरेंगे इंसानों को, मगर अल्लाह ये बुझने नहीं देगा, बिल्कुल ये नूर कायम रहेगा। तो अल्लाह ने इस मौका पर जब वो तूफान बदतमीजी बर्पा की होती हजरत जैनब के निकाह के बारे में, हजरत ऐशा के रजी अल्लाह के उस वक्त का, कि ये जितने हजूर को बदनाम करना चाहते हैं ना सुन लें, अल्लाह और उसके फरिश्ते हजूर की मदद करते हैं। बंदों ने तो क्या तारीफ करनी, अल्लाह दाद देता है कि जो काम तुमने मोहम्मद रसूल, पहला माना तारीफ का सल्ले अल्लाह का, पहला माना तारीफ। और इसीलिए हजूर को हुक्म हुआ कि जब लोग ज़कात लेकर आए आप उनसे वसूल करें, और वहां भी हजूर को यही हुक्म हुआ सल्ले अलैहिम, आप उन ज़कात देने वालों पर सलात भेजें। आप कहते जैसे अल्लाह सल अलाफा अल्लाह सल अला डॉक्टर मोहम्मद साहब जो लेकर उसके लिए दुरूद पढ़ते थे, दुरूद का क्या मतलब कि अल्लाह इसके इस कारनामे की दाद दे, तू अजर दे इसको जो इसने काम किया। तो पहला माना जो अल्लाह ने कहा वो ये कि जितना हजूर को ये बदनाम करने की कोशिश करते हैं इनके सामने ऐलान करो कि तुम्हारा थूका तुम्हारे मुंह पर आएगा, अल्लाह हजूर की तारीफ करता, उसके फरिश्ते आपके नगमा खां हैं, और हमें भी हुक्म हुआ या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि, पहला माना कह रहे ईमान हजूर की तारीफें करो। इसलिए मैं कई बार कहता हूं ये लोग खाम खाइशू बना के नात ना पढ़ो, मैंने कहा नात अल्लाह पढ़ता है, हमें हुक्म है कि अल्लाह के रसूल की नात पढ़ो, अपनी हर महफिल में हजूर का चर्चा करो आपके कारनामों का। और इसीलिए आप मस्जिद में मेंबर पर हजरत अब्दुल्लाह बिन रवाह सामने साहब नात पढ़ रहे, नात दीन है कि हजूर के कमालात का हम तज़किरा करें, दुनिया में ऐलान करें कि अल्लाह हजूर की तारीफें करता है, फरिश्ते करते हैं, तुम भी तारीफ। और दूसरा माना जो सलात अल नबी का होता है वो है गर्वीगी और मोहब्बत। आप किसी पर बैठ जाते हैं ना, एक तो प्यार है मैं मोहब्बत करता हूं ये सर से ही, इतना प्यार कि आपने उसको अपने नीचे ले लिया उसके ऊपर बैठ गया, इतनी फरेफ्तगी और गर्वीगी की अरबी जबान में सलात अला कहते हैं। अल्लाह कहता तुम कम बख्शो, अल्लाह के रसूल से दुश्मनी कर दो, इस पर तो अल्लाह पर वानादार फिदा होता, ये वो प्यारा है जिस पर अल्लाह खुद फिदा है, उसके फरिश्ते फिदा है। इसलिए अहले ईमान तुम भी हजूर से सबसे बढ़कर। और दूसरा माना मोहब्बत का, इंतहाई मोहब्बत। इसीलिए अल्लाह के रसूल अल्लाह सलाम ने फरमाया, सही बुखारी में देख रहे हजरत अबू बकर, हजरत अनस फरमाते हैं, अबू हुरैरा फरमाते हैं कि उस अल्लाह की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद की जान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम में से कोई मोमिन नहीं हो सकता जब तक अपने बाप से अपनी औलाद से और सारे जान के लोगों से बढ़कर मुझसे मोहब्बत ना करे। इसलिए सब कुछ लुट जाए कोई नहीं, रसूलल्लाह हाथ से छूट जाए मुसलमान का कुछ भी बाकी नहीं रहता। ये फरमाया कि मोमिन नहीं, तो दूसरा माना सलात का मोहब्बत, कि अल्लाह तारीफें करता है हुजूर के कारनामों की, अल्लाह आपसे मोहब्बत करता, अहले ईमान तुम भी मोहब्बत करो। और इस मोहब्बत की वजह से ही लोग दुनिया पर छा गए, यकीन जाने दिल मोहब्बत के लिए मजबूर है, अल्लाह ने पैदा ही किया है, जैसे आंखों का काम देखना है, कानों के सुनना, दिल मोहब्बत और नफरत के लिए, इसका सिर्फ काम यह है कि किसी से प्यार करेगा किसी को बुरा जानेगा। अब इसके लिए बताया गया कि मोहब्बत के लिए बहुत से हो सकते हैं, मगर तुम सबको छोड़कर ना एक को महबूब बनाओ। अल्लामा इकबाल कहते हैं कि मैंने जब अल्लाह से रात के वक्त रोकर पूछा कि ये मुसलमान जलील क्यों, तो जवाब यही आया नमी दानी कि तू ये जानता नहीं, दिले दारों दो महबूब बेना दार, कि दिल है मगर महबूब की जैसी मोहब्बत होनी चाहिए थी वो नहीं है, हुजूर की मोहब्बत में कमी आ गई जिसके नतीजे में जलील और रुसवा। दामन शाह दस्त दादन मर्दनस, क्योंकि दामन अल्लाह के रसूल का छोड़ दिया मर गए राख हो चुके हैं, क्यों गुरस बाद सुरनरस, जैसे बाद खजान से फूल की पत्तियां झड़ जाती हैं इसी तरह ये झड़ चुके, जो चाहता है इनको जलील करता। अगर वो मोहब्बत सीनों में बाकी होती, दुनिया जानती कि ये मर जाएंगे मगर ये नहीं बर्दाश्त करेंगे, कभी कोई हरामी ये जरूरत ना करे। अगर आप इसके नमूने भी देखते हैं कि गजवा बनी मुस्तलिक में जब हजूर तशरीफ ले गए, वहां बदकिस्मती से महाजरीन अंसार का कुछ झगड़ा हो गया, अब अब्दुल्ला भाई भी वहां था रईसुल मुनाफिकीन, उसको मौका मिला अंसार एक जगह जमा, तो उसने कहा नाऊज़ बिल्ला कि सब मिन कलबा गया कुलका, तुम्हारे साथ वही बनी जो अरब कहते हैं कुत्ते को पालो तुम्हें ही काटने आए, मैंने कहा था इसको अपने शहर में जगह ना दो, तुमने मेरी बात नहीं मानी, अब अंसार महाजर से जूतियां खाई तुम्हारे, मौका मिल गया खबीस को, आग भड़का दी उसने, इसको जगह दी तुमने मोहम्मद को, काबिल नौबत पहुंची। और हजरत ज़ैद बिन अरकम सुन रहे थे, उसने जाकर रसूल करीम अलैहिस्सलाम को बताया कि वो तो ये बकर है, आपने जब बात पर उसकी आ गए कहने तौबा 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 अल्लाह के रसूल हम ये बातें कर सकते, इजा जा कल मुनाफिकून कालु नशा देना, हम तो अल्लाह का रसूल मानते। अब वो ज्यादा से हजूर ने कस्मों पर इतबार कर लिया, आपने ज़ैद को करार दे दिया कि तू झूठा ये सच,
صحیح بخاری میں فرماتے ہیں سورہ منافقون کا شان ہے، مجھے اتنا غم ہوا کہ میں نے صحیح رپورٹ کی تھی، الٹا میں جھوٹا ہو گیا. مدینہ جا کر میں کئی دن باہر ہی نکلا. میرے چچا نے بھی کہا کہ زید تجھے یار کیا ملا، حضور نے اب تجھے جھوٹا قرار دیا. تو پھر قرآن مجید اترا، اللہ نے کہا یہ تیرے پاس آتے ہیں تو قسمیں کھاتے ہیں کہ تو سچا نبی جھوٹ بولتے، یعنی آپ کو رسول مانتے. یہ باتیں انہوں نے کہی ہیں کہ مدینہ جا کر ان کو وہاں سے نکال دینا، سب بقی ہیں باتیں. تو پھر حضور نے بلا کر کان پیار سے کھینچا اور کہا کہ بھائی کنو، اللہ نے تیرے کان کو سچا کیا، تو بچہ ٹھیک نکلا، تیری بات ہی ٹھیک نکلی. اب جب یہ اطلاع آپ کو ملی کہ یہ عبداللہ نے یہ باتیں کہی، اس کی خبر اس عبداللہ کے بیٹے عبداللہ کو بھی، وہ نیک تھا، ساج کو ایمان تھا، یہ منافقوں کا سمجھا، وہ خالص مومن تھا. اس نے جب سنا تو حضور علیہ السلام سے آ کر کہا کہ اللہ کے رسول، مدینہ والے جانتے ہیں کہ جتنی میں اپنے باپ سے محبت کرتا ہوں جیسا بھی ہے، اور جس طرح میں اس کا فرمانبردار ہوں، مدینہ میں کوئی بچہ ایسا نہیں، میں آج تک اپنے باپ کے سامنے نگاہ نہیں اٹھا سکا. اگر آپ اس سے ناراض ہیں، اسے قتل کروانا چاہتے ہیں، تو خدا کے لیے کسی سے نہ کہنا، کوئی قتل کرے گا ہو سکتا مجھ پر حمیت جاہلیت غالب آ جائے اور میں انتقام لے لوں اپنے باپ کا، مجھے آپ ارشاد فرمایا، میں اپنے والد کا سر کاٹ کر آپ کی خدمت پیش کروں. اب دیکھیں وہ محبت جو اللہ کے رسول نے کہی کہ اس وقت تک تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک میں تمہیں اپنے باپ سے اولاد سے سب سے بڑھ، یہ کہا حضور نے، فرمایا نہیں میرا کوئی ایسا ارادہ نہیں. اب جب وہ واپس لوٹے تو یہ عبداللہ بیٹا ان کا جا تلوار کھینچ کرنا مدینہ کے بازار میں کھڑا ہو گیا. عبداللہ کی سواری آئی، بھارت جس نے کہا ابا جی آپ نے یہ کہا ہے وہاں لائے رجان آئل مدینہ تیلا یخر جن اللہ مین اللہ، کہ ہم مدینہ لوٹیں گے نا تو عزت والے لوگ ذلیلوں کو نکال دیں. معاذ اللہ، حضور کو اور صحابہ کو ذلیل کہا اور آپ عزت والا، تم نے یہ کہا اب تم قدم بھی نہیں رکھ سکتے مدینہ کی گلی میں، حضور کو نکالنا تو گزارا، تم داخل نہیں ہو سکتے جب تک یہ اقرار نہ کرو کہ ذلیل تم ہو عزت والے محمد رسول اللہ. اب اس نے چیخنا شروع کیا کہ لوگوں میرا بیٹا پاگل ہو گیا، یہ تو آج تک میرے سامنے کبھی بولا نہیں تھا. اس نے کہا پاگل وغیرہ کی بات نہیں، یہ ٹائی پڑ گئی اللہ کے رسول کی شان کی اور تیری، اب مقابلے میں رسول اللہ کو ترجیح دوں یہ تو نہیں چھوڑوں. اس نے پھر رسول کریم علیہ السلام کو پیغام بھیجا کہ میرا بیٹا میرا راستہ روک کر کھڑا. آپ نے کہا کہ عبداللہ جانے، اس نے کہا ان کا ہی فرمان آیا تو مدینہ میں قدم رکھ رہا، ورنہ حضور اگر اجازت نہ دیتے اللہ کی قسم تو مدینہ میں کبھی داخل نہ ہو سکتا. یہ وہ محبت ہے جس کا اللہ تقاضا کرتا ہے کہ اللہ اور اللہ کے فرشتے حضور کی تعریف کرتے ہیں، ایک معنی. دوسرا، اللہ اور اللہ کے فرشتے حضور سے انتہائی محبت کرتے ہیں، اہل ایمان تم بھی محبت کرو. اور تیسری بات یہ ہے کہ جب یہ چیز ٹھیک ہے کہ حضور کی اتنی شان ہے، اللہ شان بیان کرتا محبت، اس کا لازمی تقاضا ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر آپ پر فضل و انعام کی بارش کرے. یہ تیسرا معنی درود کا، کہ پھر اللہ تعالیٰ آپ پر مزید انعام اتارتا ہے، اور ہمیں بھی حکم ہوا کہ تمہارے پلے تو ہے کوئی نہیں جو انعام تم نے کرنا. تم یہی کہہ سکتے ہو یہ پرویزی نامراد کہتے ہیں کہ اللہ نے کہا اے ایمان تم حضور پر صلوات بھیجو، تم کہہ دیتے اللہ مصلی علیہ، اے اللہ تو بھیج، وہ کہتا میں تو بھیج رہا تم بھیجو. نامراد سمجھ نہیں سکے کہ اللہ کا صلوات بھیجنا تو اس کے تو خزانے اس نے دینا ہے، ہمارے پاس کیا خزانے جو ہم حضور کو رٹائیں. کوئی آپ کے احسان کا ہمارا یہی ہے کہ جیسے آپ کسی سخی کو کہتے ہیں اچھا اللہ تیرا بھلا کرے، اللہ تجھ کو اور زیادہ دے، ہم حضور کے لیے یہی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ ہمارے پاس کچھ نہیں آپ کا احسان اتارنے کے لیے، آپ اپنے فضل و کرم سے اور حضور کو عطا کریں، اور اس سے ہمارا سب کچھ بن جاتا. ایک مرتبہ کہتے ہیں حضور من صلی اللہ علیہ واحد صلی اللہ علیہ وسلم، اور میرے لیے میرا کیا بننا تھا، مجھ پر تو اللہ پہلے انعام کر رہا، مگر میرے لیے یہ دعائے خیر کرنے کا نتیجہ یہ نکلا کہ تمہارے لیے ایک بار کہنے سے 10 نیکیاں لکھی گئیں، 10 گناہ معاف ہوئے اور 10 درجے بلند ہو گئے. اس لیے اللہ نے اس موقع پر یہ آیت اتاری جو درود کی آیت کہلاتی ہے کہ جب یہ خبیث حضور پر یہ حملہ کر رہے ہیں، آپ کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تم اس کے مقابلہ میں چوکنے ہو جاؤ، اتنی حضور کی زیادہ شان بیان کرو، اتنی اپنی محبت جو ہے اس میں اضافہ کرو، اور آپ کی عزت اور حرمت کے لیے مر مٹنے کا عزم کرو، اور رسول اللہ کے لیے دعائے خیر اللہ سے کرو. اور یہ کافر جتنا جتن کرتے ہیں اس نور کو بجانے کے لیے، تم اس روشنی کو دوبالا کرنے میں اپنا حصہ جتنا اس اسلام کو غالب کرنے کی کرو، یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان میرے رب کے لیے. اس لیے اس بات میں لگ جانا، یہ وقتی احتجاج بھی بالکل لازم ہے، اس کے بغیر چارہ نہیں، مگر ہونا تو چاہیے. وہ بات آخر میں کہوں جو مولانا عبید اللہ سنگھ جی، جب یہ سوشلسٹ انقلاب آیا تو مولانا ملکوں میں گھوم رہے تھے، یہ رشیا بھی گئے تو سٹالن اور لینن سے ملاقات ہوئی، جب واپس آ کر انہوں نے بیان کیا علماء کے بارے میں روتے تھے. اب یہ چپت بھی ہمارے منہ پر لگتی ہے نا کہ احتجاج تو کرتے ہیں،
तो इन्होंने जब उससे कहा स्टालिन से कि आप लोगों ने इतना खून बहाया मगर कोई फायदा नहीं हुआ, अमीर गरीब का मसला वैसे ही रहा, और रशिया तो फिर आप जानते हैं कि दरामद करने लगा गल्ला वगैरह, इतनी खराबी हुई उस निज़ाम से कोई फायदा नहीं हुआ। तो अगर इस्लामी निज़ाम में इस तो आप राइज करें बताया सारा इस्लाम का जो इकोनॉमिक का सिस्टम था। अब मौलाना कहते हैं सुनने के बाद उसने कहा मौलाना मैंने आपकी बातें सुन ली, बहुत आड़ा निज़ाम है मगर अब भी 28-29 मुल्क आपके हैं, आप बताएं ना जहां ये निज़ाम चल रहा है, मैं वहां अपना डेपुटेशन भेजता हूं, अगर वहां ये बरकत और ये नतायज सामने आए तो हम पागल हैं कि इसको ना दरामद करें। तो मौलाना कहते हैं सिवाय रोने के मेरे पल्ले कुछ नहीं था, आंसू बह मैं रोया कि हमारी बदबख्ती है कि हम बातों में तो कहते हैं कि रसूलुल्लाह के निज़ाम से बेहतर कोई निज़ाम नहीं, हमारे किसी मुल्क में नहीं कह रहा। अब यही हाल है ना, एहतजाज होगा, चीखे चलाएंगे, गुजरात देंगे, मगर अगर इस तरफ तवज्जो दिलाई जाए कि यार अपनी जिंदगियों में तब्दीली करो, कुछ खुदा के बंदे बनो, मस्जिदों की तरफ रुख करो, यही जो है ना उठाए फिर से झंडे, अजान होगी कोई मस्जिद नहीं आएगी। अब गैर मुस्लिम क्या समझेंगे कि इतने हजूर के दीवाने होते तो हजूर तो आवाज दे रहा है यार असरा जा ही नहीं। तो अल्लाह मुझे और आपको तौफीक दे कि सिर्फ जुबानी एहतजाज तक ना रहें, अमलन गलबा इस्लाम के लिए अपनी कोशिशें जो है ना इनको तेज करें, फिर अल्लाह की मदद भी आएगी और इंशाल्लाह ऐसे जालिम दलील हो जाएंगे और कभी फिर जुरत नहीं करेंगे अल्लाह के रसूल की शान में गुस्ताखी की। वाखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़े सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व आलिही सहबे। कोई सवाल आप हजरात के ज़हन में हो तो? हाँ, बड़ी खुशी से आप बिलात कर लो पूछें, खुशी होगी, आप सवाल करें। कोई फर्जी आजकल एहतियात की कॉल देता है कि आप हड़ताल करें और एक दुकानदार दुकान खोल देता है, उसमें कोई उसे बुला सकते हो? ये डॉक्टर साहब उसकी नीयत पर है ना, मेरा ख्याल ऐसा तो कोई नामुराद नहीं होगा कि कलमा पड़े और फिर इसलिए खोले कि मैं नहीं, मुझे हजूर से कोई तर्क नहीं, वैसे लोगों की मजबूरियां होती हैं कारोबार वगैरह की, नीयत अगर ठीक है तो फिर बदनी नहीं करनी चाहिए, वो भी कलमा गो है, इस बारे में कोई मुसलमान इख्तलाफ नहीं कर सकता, अल्लाह के रसूल ही तो सब कुछ है हमारा। ये बहुत अच्छा सवाल आपने किया, इस हदीस पाक के फहम में भी लोगों को गलती होगी जिसकी वजह से दुआएं छोड़ बैठे, सिर्फ दुरूद ही पढ़ने लगे, हालांकि जब हम हजूर का उसवा हसना देखते हैं ना तो आप बहुत दुआएं करते थे कदम कदम, बार दुआ के बगैर तो चारा ही नहीं, अल्लाह से मांग के रहना चाहिए ना। अगर इस हदीस पाक का ये मफहूम लिया जाए कि बाकी सब छोड़ दो तो सारा दीन ही लिपट जाएगा, कुरान मजीद में इतनी दुआएं हैं रसूलल्लाह ने की, तो ये अहले इल्म हजरात भी बैठे ये भी समझें इसका सही मफहूम जो है ना वो हजरत इमाम जाफर सादिक ने फरमाया, जब उनसे लोगों ने पूछा उन्होंने कहा अल्लाह के बंदो क्या करते हो, हजूर खुद इतनी दुआएं करते थे सिखाई वो छोड़ दे रही दरिया बुर्द कर रही, उन्होंने कहा फिर इसका मतलब क्या, उन्होंने कहा मतलब ये था कि एक तो है कि मैंने सिर्फ एक मरतबा दरूशी पढ़ा फिर दुआएं करता चला गया, एक ये है कि दरूशी पढ़ा फिर कुछ दुआएं की फिर दरम्यान में दरूशी पढ़ा, ये दो बार हो गया, एक है हर दुआ के साथ बहुत प्यारा मफहूम समझाया, आप दुआ करने लगे अल्लाह मुसल्ली अला पढ़ा रब्बा ना आतना फिर फिर अगली दुआ शुरू करने लगे फिर अल्लाह मुसल्ली अला मोहम्मद वाले फिर आगे रब्बा ना आत, यानी हर दुआ के आगाज में पढ़ते जाओ, उसने कहा ज़हन साफ हुआ, दुआएं भी अपनी जगह रह गई और दुरूद शरीफ हर दुआ के साथ मिल गया, यानी सारी दुआएं दुरूद ही बन गई, ये है मफहूम मेरे भाई इसका, वरना ये लेना कि सिर्फ दुरूद शरीफ पढ़े और बाकी सब छोड़ दें फिर तो कुरान और हदीस का बहुत बड़ा हिस्सा जो है ना वो मनसूख ही हो जाए, ये नहीं करूं दुरूशी ऐसा ही करें कि दुआ जब पढ़ने दुरूशी पढ़ा फिर दूसरी दुआ कुरान की है फिर रुक जाए फिर दुरूशी थोड़ा पढ़ें फिर दूसरी, इस तरह हर दुआ के साथ ना दुरूशी मिलाते जाएं, ये सही मफहूम है। नहीं बात है ऐसी उलझी हुई नहीं, लोग खाम खा उलझा देते, ये जो है ना कि मांगना अल्लाह से है,
देने वाला सिर्फ वही है, नफो नुकसान उसके हाथ में। तो आप खुद मांगें या किसी से जाकर नेक आदमी से कहें कि आप भी मेरे लिए दुआ करें, ये कोई बुराई नहीं। अल्लाह के रसूल से भी लोग करवाते थे बाद में इंसाबा, ये उनसे मांगना नहीं है कि आप मुझे दें, उनसे भी कहना कि मैं नहीं मांग रहा हूं, आप भी मेरे साथ अल्लाह के हजूर फरियाद करें। तो ये तो नेक तरीका है, इससे ही पता चलता है कि अगर उसको समझ के ये दाता तो उससे ना मांगते, नहीं कह रहे आप भी मेरे साथ श्री हसन मिलकर अल्लाह से दुआ मांगे, ये तो अच्छी बात है। ना शर्क की डर करती है कि आप उसको भी कह रहे आप भी मांगते हैं मैं भी मांगता हूं, दोनों अल्लाह से मांगे, ये शर्क नहीं। आप उसे भी कहना शुरू कर देना आप रिज़्क दें, ये खराबी, दुआ कराना कोई बड़ी बात, ये तो फिर ऐसे ही होगा। ये डॉक्टर रात बैठे हैं आप कहें कि इलाज के लिए सिर्फ अल्लाह को कहें शिफा दें, इनसे दवाई लेने ना जाए, नहीं दवाई लेना कोई अल्लाह की तरह नहीं, ये झूठा आदमी जो ये करता ना वो अल्लाह का भी दुश्मन है, दीन का भी दुश्मन। अल्लाह खुद कहता है कि मैंने हर बीमारी के लिए इलाज बनाया है, इलाज उसी का बनाया, जो कहता नहीं मैं तेरी बनाई दवाई नहीं, ये तो अल्लाह से टक्कर ले रहा। रसूलल्लाह फरमाते हैं बाद अल्लाह तदाओ, अल्लाह के बंदो दवाई इस्तेमाल करो। अब वो कहना नहीं मैं अल्लाह पर तवक्कुल करी, ये ऐसा ही भूख लगी आप खाना ना खाएं, नहीं मेरे मुंह में मुंह खोलकर अल्लाह अंधेरे मैं नहीं खाऊंगा, ऐसी बेवकूफी ये है कि दवा अल्लाह ने बनाई है, शिरक नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए। अब जो बताते हैं उनसे भी पूछनी चाहिए, वो यकीन अपनी जगह के करेगा सब कुछ अल्लाह, उसके लिए जो असबाब अल्लाह ने बनाया उनसे फायदा उठाना चाहिए। यूसुफ अलैहिस्सलाम का हवाला तो लोग दे देते हैं आसानी के लिए, कोई शार्ट कट है, शार्ट कट नहीं था ना, क्योंकि वो वहां गए पहले घर में आजमाइश पेश हुई, औरत ने गुमराह करना चाहा, उसमें साबित कदम रहे, फिर आगे फितना फैल गया, सारी औरतों को उसने हमनवा बना लिया, एक ही वजह सारी बाजारों में खड़ी हो गई। वो तो इतने जार बिछ गया कि दुआ से पता चलता कितने नाजुक हालात थे कि अल्लाह अगर इनकी शरारत तू मुझसे दूर नहीं करेगा तो मैं तो गुमराह हो जाऊंगा। जगह जगह जाल बिछ गया, एक औरत नहीं रही, सारी जिन्होंने देख लिया सब फरेश्ता हो गई। तो फिर जेल जाना पड़ा, वहां उन्होंने फिर जो ताबीर बताई बादशाह फैज़मंद बन गया, ये तो मौका मिल गया, ऐसा ही कोई इनमें से भी हो जाए हमारा मुरीद है, और तश्री में रखकर दे दे कि उलमाए किराम ले लो, इतना बिस्मिल्लाह। फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम वाली बात होगी, मगर वो यूसुफ अलैहिस्सलाम वाली बात के लिए आप देख रहे कितनी कैरेक्टर की बुलंदी उन्होंने दिखाई, एन आजमाइशों से गुजरे, जेल जेल में साथ, तब जाकर बादशाह मुरीद हुआ और उसने कहा हजरत मुझे अब आप पर इतना एतमाद है, ले लें इख्तदार, कुछ करें भी ना, वैसे तो खाम खा क्यों देगा कोई, जो चिमटा हुआ है वो यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह आप बनेंगे तो शायद उसके जेहन में आ जाए कि ऐसे ही नेक आदमी को दे देनी चाहिए। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम तो हम बनते नहीं, और खाम खा कहते हैं कोई ऐसा नेक आएगा जो हमें दे देगा आकर के, लो भाई मौली हजरात संभालो, इस तरह तो मुश्किल नहीं। वो बिल्कुल ठीक है कि अगर आपको भी मौका मिल जाए ड्राइविंग सीट पर बैठने का तो आप क्यों मौका जाया करें, अगर कोई ऐसा मौका यहां भी मिले कि कोई हुकूमत दे दे, मगर वो फिर लेकर बैठ नहीं ना जाना, उसके बजाय इसके कि यहां से शुरू करके फिर इनकलाब लाते, फिर ऊपर से शुरू होगा कि हम उस हुकूमत की ताकत से मीडिया को ठीक करेंगे, स्कूलों और कॉलेजों को ठीक करेंगे, इनकलाब तो लाना ही पड़ेगा, जब तक आवाम को हम ख्याल नहीं बनाएंगे कुछ नहीं बनेंगे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम भी हो, कोई नबी भी अगर वो हुक्म देता मगर आवाम नहीं साथ देते रह जाएगा वैसे ही। हुकूमत के लिए तो लाजम है ना कि पब्लिक का ज्यादा हिस्सा आप हुक्मरान पर एतमाद करे, जो वो हुक्म दे इताअत करें, वरना मसले मसारी रह जाएंगे, मानेंगे नहीं कुछ। एक सवाल मैं जी फरमाया ना चाह रहा था कि मौजूदा सूरत हाल ये है कि जब तक अवाम एहतजाज ना करें, सड़कों पर ना निकलें, कुछ तोड़ फोड़ ना करें, हुक्मरानों के कानों पर जूं तक नहीं रेंगती, इसी मसले पे आप देख लीजिए कि हमारे हुक्मरानों की तरफ से उस वक्त तक इसकी मजम्मत भी नहीं हुई जब तक कि लोगों ने हुक्मरानों को मजबूर नहीं कर दिया कि वो इस सिलसिले में इसकी मजम्मत करें। तो सवाल इस सिलसिले में दो है कि एक तो ये कि अवाम एहतजाज करते हुए किस हद तक जा सकते हैं, तोड़ फोड़ करना, हुकूमती इंस्टॉलेशन को नुकसान पहुंचाना, प्राइवेट गाड़ियों को नुकसान पहुंचाना, प्रेशराइज करने के लिए हुकूमत को किस हद तक दुरुस्त है, और दूसरा ये कि अगर इन सारी चीजों के बावजूद या अवाम के एहतजाज के बावजूद हुक्मरान किसी तौर पर उन चीजों को मानने के लिए तैयार नहीं होते जिनका कि अवाम मुतालबा कर रहे हैं, तो फिर अवाम का क्या लाए अमल होना चाहिए? तोड़ फोड़ तो डॉक्टर साहब जैसे हैं
ये सवाल एक पहले नशिस्त में भी आपसे पूछा गया, पूछा गया, मगर बात तो यह है कि अगर हम एक सही काम के लिए गलत रास्ता इख्तियार करें तो शैतान ही खुश हुआ ना, कि उधर उन्होंने नामरादों ने बेअदबी की, इधर हमने तोड़ फोड़ शुरू कर दी, अपनी अमलाक बर्बाद करनी शुरू कर दी, अपने आप को जरा। ये तो डॉक्टर साहब भाई वही बात, जैसे कई लोग लिखते हैं कि हम जब मीना में गए और देखा कि बड़े बड़े जूते फेंक रहे थे, गाड़ियां दे रहे, तो हमने कहा यार आप भी वही खुश हो रहा कि ये सुन्नत के खिलाफ काम कर रहे हैं, छोटी सी कंकरी के बजाय टीन मार रहे हैं। तो शैतान कई तरह हमें बेवकूफ बनाता कि तोड़ फोड़ करो, इससे हजूर की तारीम की बेहरमती, जिस नबी ने ये तरीके नहीं बताए थे, हम अपनी अमलाक जलाई, अपने भाइयों की गाड़ियां जला दी। अब कितने लोग रो रहे हैं कि कई ऐसे थे जिनको उम्र भर इतने पैसे नहीं मिलेंगे वो बेचारे खरीद सकें, क्या हो गया फिर, ये कोई अच्छी बात नहीं। मौरन आया ना तो वो लोग थे, वो उनके एजेंट थे, उनमें से कोई भी दीनी जमात का कारकुन नहीं था। हम यानी कि वो जिन्होंने ग्रोह किया ये दीनी जमातों के ऊपर मरते हैं और इसकी आड़ में हुकूमत को तशद्दुद का मौका मिलता है, ये तो साबित नहीं हुआ। आपकी बात जो है जुटाई नहीं जा सकती कि इस मौका पर लोग जो है ना ऐसे जवाब बना लेते हैं, मगर बार बार फिर भी जैसे डॉक्टर साहब कह रहे हैं ना कि जो लोग सही मानों में एहतजाज, उनको नहीं ये करना चाहिए। कोई शरारती करते हैं चलो हरामी करते हैं, मगर दीनी लोगों को नहीं करना चाहिए। हाँ बहुत अच्छी बात, दीन वालों को नहीं करना। दूसरा हिस्सा ये था कि हुक्मरान अगर कुछ नहीं करते तो फिर आवाम का क्या तर्ज अमल होना चाहिए, क्या करना चाहिए, आवाम ऑप्शन क्या है हमारे पास। बस डॉक्टर साहब ये बात पहले भी इसका जवाब, हाँ बजाय एक एक ना एक एक फोड़े पर फा रखने की बजाय ना खून हो चुका खराब, इसलिए जो है ना बुनियादी तौर पर इस उम्मत के जहन की सलाह ला इलाहा से शुरू करें, जैसे कुरान कहता है ना कि डॉक्टर साहब सा या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिन दोहरा, ऐ लोगों जो ईमान ला ईमान लाओ। पता चला कि एक ईमान है सिर्फ जुबानी कहना, एक है सही तरीका से मोमिन बनना। तो इस वक्त डॉक्टर साहब हम फर्ज कर लेते हैं कि ये सारे मोमिन है, शुक्र है कि ये काफिर नहीं हो गए, कर्मा गो है, मगर जो असल ईमान है ना वो पढ़े लिखे लोगों में मौजूद, बल्कि आवाम की बजाय जो पढ़े लिखे हैं उनकी प्राइवेट महफिलों में बैठे ज्यादा लोग जहरीले, वो कहते हैं कोई खुदा नहीं आखिर, हाँ बड़े बड़े जजदर जो प्रोफेसर वो कहते कोई खुदा नहीं आखिर, ये हमें डोंग बनाया। तो इसलिए इस उम्मत को ईमान की तजदीद की दावत देनी चाहिए कि नए सिरे से पढ़ो, फिर ईमान लाओ कि वाकई अल्लाह के रसूल। मैंने तो कई मरतबा राइज में भी यूनिवर्सिटी में कहा कि इस वक्त पहले जो बात ना पढ़े लिखे लोगों के करने की वो है कि वो बसीरत हासिल करें, यह ना कि तकलीदी तौर पर मानते कि रसूला सच्चे। अगर कोई कहे यार आप लोग किस तरह मुतमैन है कि अल्लाह का रसूल था, रिसालत होती क्या है, पहचान क्या है, उसमें याद पर हजूर पूरे उतरे दलील नहीं दे सकते, तुम मानते हो कि अल्लाह एक है उसकी ये सिफात है, कौन सा सबूत है तुम्हारे पास, जबकि बहुत पढ़े लिखे कह रहे हैं कि दुनिया खुद बखुद वजूद में आई चल रही। ये दौर है रैशनलिज्म अकलियत का, हमें भी सलाह होना चाहिए ना कि रसूल आखिरत क़यामत और जो है ना चीजें इनके बारे में हमारे जहन में भी इतना मवाद हो कि हम खुद भी यकीन पर हों और लोगों को मुतमिन कर सके कि हम सिर्फ बाप दादा से सुनकर नहीं मान रहे। आओ जिस मैदान में जी चाहो हमसे गुफ्तगू करें, हम आंखों देखी चीज से भी ज्यादा सही मानते हैं और इन दलीलों के हमारे पास बराहीन नहीं। उलमा तक का और ये कोई रस्मी तौर पर कह रहे हैं अल्लाह आखिर, अगर कोई ऐलान करे चैलेंज करे कि आप आए किसी दीनी इदारे या इल्मी मजलिस में हमें बताएं कहां पता चलता है अल्लाह क्या सबूत है वो एक है ये ज्यादा, ये चीजें हैं जो नए सिरे से सबको पढ़नी चाहिए, इस बारे में लिटरेचर होना चाहिए। अब एक किताब जो शाये हुई ना एक ईरानी आलम ने लिखी उर्दू, इस बात से वजूद खुदा, ये हर शख्स को पढ़े लिखे को पढ़नी चाहिए कि हम क्यों मार रहे हैं कि अल्लाह है। जदीद रोम की रोशनी में इस तरह दिखाया है कि अल्लाह की कसम अल्लाह को अगर हम देख लेते तो तुराना मानते जिसको उससे पढ़ने से पता चलता, कहता देखो खुदा रहनुमाई कर रहा है किस तरह मछलियां और किस तरह ये पौधे कायनात के मज़ाहिर से बिल्कुल इस काबिल है कि उसको कोर्स में शामिल किया जाए। लोग पढ़ें तो पहले खुदा तो माने कि है, ये जो हम कह देते हैं कि मुसलमान है, मुसलमान तो है बेचारे नस्ली हैं दलायल नहीं, किसी से पूछा आप ईसाई क्यों नहीं हो जाते, क्या जवाब, कुछ होना चाहिए ना सबूत दी। वैसे मौलाना साहब मेरा ना जो नाकस राय है वो ये है कि हुक्मरान तो जैसे अल्लाह ताला पर जलील है ही है, लेकिन हम लोग जो एहतियात करते हैं ना हमारे किरदार में वो पुख्ती नहीं है जो कि एक नेक आदमी की हैबत होती है ना बुरे पर, है तो कर नहीं सकता नहीं। ये कसूर हमारे हमारा नहीं, हमारा बड़ा कसूर, हम जज्बाती मुजाहरे कर सकते हैं, मर भी सकते हैं, जाने दे सकते हैं, इस्तेमाल नहीं करते, हुक्म नहीं मानते, जो नॉन मुस्लिम चाहते थे वो भी हम कर रहे हैं कर रहे हैं।
ये भी सब करते हैं जो डॉक्टर सराज साहब ने कही ना बात, इसका नमूना दे पहली सदी है, ज्यादा अरसा नहीं गुजरा। ये अफगानिस्तान का इलाका जो था ना बनो मैया के दौर में, ये खराज देने से इनकारी हो गया कि हम नहीं खराज देते, लगा लो जोर। अब अब्दुल मलिक का जमाना था, जो सफारत आई बड़े सूटे बूटे लोग थे, अच्छे लिबास खाते पीते, तो उसने कहा जो काफिरों का वो हाकिम था कि भाई वो लोग कहाँ गए जिनके पेट जो थे वो कमर के साथ लगे होते थे और उनकी जूतियां टूटी होती थी, कपड़े फटे, वो कहाँ? उन्होंने कहा वो तो हमारे रसूल के साथी थे, फौत हो गए, वो नस्ल जो है खत्म हो गई। उसने कहा भाई उनके बाद दरबार में दाखिल होने से मुझ पर जो हैबत तारी होती थी ना, आपका लिबास अच्छा खाते, मगर ये अल्लाह जानता कि मुझे वो डर नहीं आता, इसलिए मैंने कहा 40 साल खराज नहीं दिया, यानी अंदर से चश्मा जो था ना मुसलमान की कुवत खुश्क हो चुका, जाहिरी शानो शौकत थी मगर जो रोब था कि अंदर ईमान था जिसकी वजह से काफिर लोगो नहीं, उस काफिर ने महसूस कर लिया कि तुम अच्छा खाते पीते हो लिबास उमदा, मगर वो दरवेश जो थे जो रोब उनका था ना तुम्हारा नहीं। जी आपने जो एक ही दफा फरमा दिया ना कि ना इनको कोई शाफी का है ना तबीब का है, रफीक, फरमाया तुम रफीक हो। अब साथी का रफीक का जिसका माना है रिफ्क, नरमी, प्यार, तो ये एक ही लफ्ज़ में फरमा दिया कि डॉक्टर का रवैया क्या हम रफीक का होना, वो ये समझे कि कोई नहीं यार मेरा गाहक ना ये कोई असामी है, मेरा है साथी, मेरा अपने घर का फर्ज है, इससे वही बर्ताव होना चाहिए जो एक रफीक का रफीक के लड़े, रफाकत के ताल्लुक से बढ़कर रफीक साहब कोई ताल्लुक नहीं अगर आदमी समझे। जी युरसल समा अलैकुम, हाँ जी जी। जब हजरत उम्र फारूक के दौर में तहत पड़ा तो लोग जो है नमाजी इस्तिस्का के लिए निकले, तो हजरत उम्र फारूक ने इस दुआ जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने की थी और बल्कि लोगों से फरमाया फकुल तुस्तगफिरु रब्बक मिन्ना कान गफ्फारा, तो उन्होंने इस्तगफार करने के यानी कि नमाजी इस्तिस्का नहीं अदा की, सिर्फ इस्तगफार किया और लौट आए तो लोगों ने पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया, तो उन्होंने फरमाया कि मैंने इस आया पर मुबारक पर अमल किया। क्या नबी जो पैगंबरों के जिंदगी के अशारात कुरान पाक मिलते हैं उनसे हम इस्तफादा कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, वो कुरान नकली इसीलिए कि बताया जाए कि ये एक बिल्कुल सिलसिला नूर है, आदम अलैहिस्सलाम से एक ही लाइन है जो आ रही है, कोई इनमें इख्तलाफ नहीं, बुनियादी चीजें सबकी एक ही, बिल्कुल उनको उसी तरह ही मानना जिस तरह आप पर नाजिल, आप दीन का हिस्सा ना। मगर इस बारे में ये बात भी ध्यान में रखनी चाहिए ना, जो इमाम हसन बसरी फरमाते हैं कि हमारा इस्तगफार भी इस्तगफार का मोहताज, हम जब कहते हैं ना इस्तगफिरुल्लाह वो खुद जुर्म कर रहे होते हैं जिस पर हमें और ज्यादा अल्लाह से माफी मांगनी, हम इस्तेदा करते हैं ठट्ठा कि गुनाह छोड़ना नहीं वो वैसे ही जारी रहेगा, साथ इस्तगफिरुल्लाह में माफी मांगता, ये तो आप मजाक कर रहे हैं ना, अगर तो इरादा आके छोड़ देना अब नहीं करना फिर इस्तगफिरुल्लाह में बड़ी जान है कि अल्लाह जो पीछे हो गया मैं शर्मसार हूं माफ कर अब आ जाऊंगा। अब हाल तो ये है ना कि मस्जिद में जाते हैं, मेरे उस्ताद जी से वो परशीन के मंजूर हसन शोर साहब वो फरमाते हैं बात ये है कि अब ये खून है बनी आदम से तू खेल गया होली, बस्ती में गला काटा मस्जिद में छुरी डोरी, वहां जाते हैं बस ये गुनाह माफ हो गए, मक्का चले जाते हैं सारे गुनाह समेट कर खा पी कर ना लोगों का सब बख्शे गए, अब दीन तो बन गया मजाक, ये था हज ये नमाज थी वो तो तौबा थी कि छोड़ दो फैसला करो कि अब नहीं ये होगा है? अब नेक लोग कहते हैं तुम जब हजरे असद पर हाथ रखते हो कभी सोचा कि ये पत्थर है क्या है, अल्लाह ताला को दीने पर फरस्ती की चैलेंज देता, सैयदना उमर फारूक ने इसीलिए कि लोगों का जहन खराब ना अलानिया कहा तो आप करते कि हजर मैं खूब जानता हूं तू एक पत्थर है, ना कुछ देता है ना बिगाड़ता है ना संवारता, सिर्फ अल्लाह के रसूल ने बोसा दिया बोसा, अल्लाह के रसूल ने क्यों बोसा दिया, ये है सिंबल, जो ये नहीं समझता वो जाएगा चूमता रहेगा मिलेगा कुछ, आप कहते हैं कुरान पर हाथ रखो याद लेते अल्लाह ने वहां रख लिया कि मैं नहीं नजर आऊंगा, ये है मेरा दायां हाथ, निकालो अपना हाथ दायां रखो हाथ में हाथ दो बैत करो, इसीलिए सहाबा और ताबीन कहते थे अगर किसी को रसूल्ला की बैत नहीं नसीब हुई जब वो हजरत असवद पर हाथ रखता तो अल्लाह के रसूल के हाथ पर हाथ रखता, यहां ही हजूर ने हाथ रखा,
इकरार करके आता कि मेरी जिंदगी जो गुजरी अल्लाह मैं माफी चाहता हूं, अब मैं बैत करके आयत करके जाता हूं कि अब नाफरमानी नहीं करो, आते ही शुरू कर दे। वहां ही बंदरगाह पर ही झूठ बोले और सामान नाजायज जो है ना झूठ बोलकर लिखा, भाई क्या बैत की आपने और क्या हाजिर सप्ताह है, दीन बन गया ठट्ठा। डॉक्टर साहब ने बिल्कुल सही बात कही है कि जी एहतजाज करने वाले दीन को माने ना फिर जी जा रहा है अल्लाह खैर कर वाले उनकी मदद की और बस्ती के पल्ले किनारे से एक शख्स दौड़ता है, उसने कहा कि तुम फर्ज़दना बेचारे करते हो जो कहते हैं कि हमारा रब अल्लाह और जमीन और आसमान का खालिक है, और उन्होंने उसको कत्ल कर दिया और उस कत्ल के नतीजे में वो बस्ती जो अल्लाह ताला ने तबाह कर दी। आज इतने लोग मकबूजा कश्मीर में, इराक में, फलस्तीन में इतनी जाने कुर्बान कर रहे हैं, क्यों अल्लाह ताला की तंबीह उन पर नहीं आती? ये तो अल्लाह ताला को पैगाम भेजे वही बताए ना इसका सबब क्या, अल्लाह के राज में और आप क्यों है अल्लाह क्यों नहीं ये फैसला करता? देखे ना वो बस्ती में रसूल आए, तीसरा भी रसूल था, रसूल के जरिए से जो इत्माम हुज्जत होता ना कि लोगों के बहाने खत्म हो जाते, वो इतना मुसल्ला होता किरदार में भी मौजदात में भी कलाम खुदाबंदी कि वहां जो जिद करते हैं वो सिर्फ हठ धर्म होते हैं, वरना आसमान के सूरज की तरह पता चल जाता कि सच्चे। हम जो है ना बेशक जाने दें जो मर्जी, हमारा वो नहीं किरदार के कोई शुबा ना कर रहे, हमारे बारे में सौ बदगुमानियां हो सकती है। नबी ऐसी पाकीजा जात होती है कि वह सिर्फ हरामी इनकार करते हैं, वरना दुश्मन ही जान जाते हैं कि नबी, उसके इनकार पर वो बच्चे ही ना, अल्लाह मुर्द नहीं देता। उलमाए दीन जो है वो बनी इसराइल के अंबिया तो क्या बनेंगे अब तो बन गए, जैसे हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की रिवायत है ना, बात लंबी ना हो जाए, आपने फरमाया कि रसूल करीम फरमाते हैं वक्त आएगा, बिल्कुल सच मुझे आ गया, तौबा तौबा यूशिकुर अन्नास, ऐसा वक्त आएगा लोगों पर कि ला यबका मिनल इस्लाम इल्लस्मुहु, सिवाय इस्लाम के नाम के इस्लाम में से कुछ नहीं रहेगा, नाम होगा कि हम मुस्लिम, वला यबका मिनल कुरान इल्ला रस्मुहु, कुरान में से कुछ नहीं रह जाएगा सिवाय हरफों की, महफिल क़िरात हो रही है, आवाज संवार रहे हैं, अमल कोई ना इलम ना अमल। और साथ ही फरमाया उलमाउम शर्रुम मन तहता दीमस, उनके उलमा जो है ना वो आसमान की छत तले बदतरीन मखलूक होंगे, तखरो जब मैंने मुल्क इतना तो वफीम तऊद, सारी शरारतें उन्हीं से निकलेंगी, सारे फसाद उम्मत में और उन्हीं में लौट जाएंगी। और साथ फरमाया व मसाज जो माँ मेरा तुम या खराब मिन अल्हदा, मस्जिदें बहुत आलीशान होंगी मगर हिदायत के लिहाज से वो वीरान हो, वहां कोई दीनी मरकज नहीं होगा। ये चारों बातें जो है ना कि इस्लाम नाम का रह जाएगा, कुरान के हर्फ रह जाएंगे, उलमा बदतरीन मखलू, सारे झगड़े फसाद जो है ये मौलवी कराते हैं, और जो है मस्जिदें बनी हैं आलीशान, करोड़ों रुपया सर वो रहा, कोई दीनी मरकज नहीं, नुमाइश किया। हाँ अल्लाह ताला इसके लिए डॉक्टर साहब कोशिश करनी पड़ेगी, बहुत कोशिश, अल्लाह ने हमें मुकल्लफ कोशिश का किया, नतीजा निकले, कोशिश तो करते ही दूसरों को तो हम चेंज नहीं कर सकते, no. तो आगे ऐड करें आप ही है। उन्होंने मौलाना साहब की बातें सुनी है, उनके किरदार के बारे में कम से लोग कहेंगे उनका किरदार, एक ही आदमी डॉक्टर साहब ये फैसला करके उठे कि जो पीछे हो गया आपसे नमाज नहीं छोड़ूंगा, कुरान बाकायदा तिलावत करूंगा, इसको समझूंगा, जो आयत समझ में नहीं आएगी अंडरलाइन करूंगा, किसी आलम से सीखूंगा, जिंदगी में कुछ तब्दीली आ जाए बिस्मिल्लाह। किताब अंदर किताब कैसे कहते वो दौर और था, नहीं ये कोई नहीं कहता कि वो दौर और था, कहते हैं कि उस दौर को लाने के लिए कोशिश करो, अच्छा ये नहीं हम कहते कि वो दौर नहीं, दौर को लाने के लिए कोशिश भी हो ना। हजरत सवाल का सिलसिला तो शायद खत्म होने में ना है, लेकिन हमारे पास वक्त महदूद है, इससे पहले कि हम मौलाना साहब को दुआ के लिए कहें, दो ऐलानात हैं, एक ये कि 11 मार्च को रोज हफ्ता 1:15 बजे एलाइट अस्पताल के CPC रूम में मौलाना मोहम्मद इसहाक साहब का ही मुकाम रसालत के मौजू पे दरस कुरान होगा, और ये सूरह तौबा की आखिरी दो आयात के हवाले गुफ्तगू की जाएगी, तो आप हजरात में जोश में शामिल होना चाहें वो जरूर उसमें शरीक होंगे इंशाल्लाह। दूसरा ऐलान ये है, ये 11 मार्च बरोज हफ्ता दोपहर 1:15 बजे के CPC रूम में। दूसरा ऐलान यह है कि पाकिस्तान इस्लामिक मेडिकल एसोसिएशन का 2 साला मर्कजी कन्वेंशन 1 और 2 अप्रैल मुल्तान में मुनक्किद हो रहा है, इस सिलसिले में जो भी डॉक्टर हजरात रजिस्ट्रेशन करवाना चाहें वो
डॉक्टर अरशद मुरीद साहब, डॉक्टर कारदार साहब, डॉक्टर शफकत साहब, कुरैशी साहब, मुझसे या सीमा से मुतल किसी भी और पद से रब्ता करके अपनी बर वक्त रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं। जी, इसके अलावा मुजफ्फराबाद का जो पीमा का फील्ड हॉस्पिटल है उसके लिए फैसलाबाद से हमने उसको दो हफ्ते के लिए मैनेज करना है, 16 मार्च से 31 मार्च तक। जो डॉक्टर हजरात उसके लिए कुछ वक्त निकाल सकें वो भी अपने नाम जो है उस सिलसिले में जो है ना अपना वक्त के कितने दिन दे सकेंगे और अपना नाम जो है ना वो साथ लिखवा दीजिए। मौलाना इसहाक साहब से दरख्वास्त है कि दुआ कर الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الامین سیدنا مولانا محمد علیہ واصحاب اجمعین اللهم انصر الاسلام والمسلمین واخذل الكفرۃ والمشرکین اللهم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ والہ وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دین محمد صلی اللہ علیہ والہ وسلم ولا تجعلنا منهم ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم استعملنا بسنة نبيك وتوفنا على ملته واعذنا من مضلات الفتن وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سيدنا محمد وآله وأصحابه اجمعين آمين يا رب। अल्लाह आप सब साथियों को खैरियत से रखे, मेहरबानी।